एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सम्मुख आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में बात्यार सम्भावना रही। उपकूल मुहां होउछि बात्या बेंगल 29 तारिख में छुईब स्थलभाग एने पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे जदि एही बात्याटी हुए तेबे ओडिशा उपरे केते प्रतिशत प्रभाव पकेइबो एवं ओडिशा रे केउ सब जिल्ला रे एहार प्रभाव अधिक पड़िबो ताने वीडियो रे संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जाफଳରେ लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर आज बात्यार रूप नहीं पारे गभीर अवपात। बात्यारे परिणत होला परे एहार ना हेबो बेंगल। गभीर अवपात बात्यार रूप नहीं तमिलनाडु को उपकूल आड़ को मुहाइबार सम्मान रही। यह नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइए। गभीर अवपात आज उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर बात्यार परिणत हो पारे। यापर श्रीलंका उपकूल अतिक्रम कर तमिलनाडु उपकूल मुहाइबा सम्मान रही। 29 तारिख मध्य उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर स्थलभाग छुईवा नहीं सम्मान रही। तमिलनाडु और श्रीलंका उपकूल में लैंडफॉल करने नहीं पूर्वानुमान करिछि आईएमडी। यह दृष्टि रखी तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश अंचलवासी मान सूचना दी जाइए। उपकूल तमिलनाडु में एबेठू यार प्रभाव देखा मिली। नागापट्टिनम एवं अन्य अंचल में जुआर आशीर्वाद देखा मिली। तेबे जहाँ जमापड़ी बड़ बड़ जुआर सहित मत्स्यजीवी मान समुद्र मध्य को न जावाक परामर्श दी जाइए। तेबे ओडिशा रे यार प्रभाव नहीं बोली जमापड़ी आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर। से आपण मैंने अलर्ट रुहतु। तेज आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में शीतर परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छे प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखते, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।